जुहार श्रोता बंधु सबुदिन परी आज मोर विखास आपण नहीं आसी रेडियो जुहार अति लोकप्रिय सूचना भित्तिक कार्यक्रम हाथी संपर्कित सूचना को एही कार्यक्रम माध्यम आपण माने सुनी पारिबे आपणक अंचल रे हाथी आज केउठी अछंती। केन्दुझर वन विभाग द्वारा जनहित रे जारी। आज तारीख फेब्रुआरी 8 2025। तेबे आसंतु जानिबा आपणक अंचल रे हाथी आज केउठी अछंती। चंपुआ वनांचल बालीबंध सेक्शन कांजीपाणी सानहुंडुला कनकना नाउपाणी ग्राम निकट में 23टी हाथी, जोड़ा सेक्शन बंधुआबेड़ा बेलदा गुरुटुआ भंडारीडीही ग्राम निकट में 18टी हाथी एवं झरण पार्वतीपुर डडुआ ग्राम निकट में 27टी हाथी। तेलकोई वनांचल विमला सेक्शन रगड़ा संतेई भंज सापलांजी करदांगी श्रीधरपुर ग्राम निकट में 3टी हाथी। कालियाहता सेक्शन पाटकिलपुर खंडबंध सारुपाट ग्राम निकट में 23टी हाथी। भूया जुआंगपीढ़ बांसपाल वनांचल सुआकाटी सेक्शन संडाबाहालिहा सिरिसखुंटा रुगुड़ी चंपेई ग्राम निकट में 17टी हाथी। घटगां वनांचल देवबंधु सेक्शन गयलमुंड रघुबेड़ा असनबाहाली ग्राम निकट में 12टी हाथी। घटगां सेक्शन बीणाझरी केन्दुआपदा बणचकुलिया ग्राम निकट में 1 हाथी। केन्दुझर वनांचल नरणपुर सेक्शन बड़पसी जामुनालिया बादुड़ीघेरा ग्राम निकट में 16टी हाथी। बड़पिल वनांचल गुआली सेक्शन कैंप हार्टिंग मांकड़ा हार्टिंग फुलबाड़ी ग्राम निकट में 6टी हाथी अछंती। एही अंचलर लोकमानंकु अनुरोध करूअछु कि दयाकरी रातिरे घरु एकुटिया बाहरंतु नाही, हाथी को घौड़ाइबा पाई बाण फुटांतु नाही किंबा पत्थर टेका फोपाड़ंतु नाही किंबा अजथारे सेमानंकु विभ्रांत करंतु नाही। अवैध भावरे विद्युत तार झुली पड़िथिबा तार बिछाई वन्यजंतु शिकार और हाथी संपर्कित खबर वन कर्मचारी गाँ गजसाथी और वन सुरक्षा समितिर कर्मी मानंकु दियंतु एवं सहयोग करंतु। एही संपर्कित खबर केन्दुझर वनखंड अधिकारी नियंत्रण कक्षर मोबाइल नंबर 6370 592099 माध्यम जणाई पारिबे। आजिर हाथी संपर्कित खबर को आमे एठी रखुछु। सतर्क रुहंतु एवं सुरक्षित रुहंतु।